आज हम विंटर में कैसा फिशिंग करना है वो हम लोगों को दिखाएगा। तो आज हम यूज़ करने वाला है नदी का पुक से। हम नदी से पुक ढूंढ के फिशिंग करेगा। तो आगे बने रहो वीडियो में। हम नदी में पुक ढूंढेगा। पत्थर का नीचे पुक होता है। पानी बहुत ठंडा है। ये हमें एक मिल गया। देखो देखो ये वाला, इसी से यूज़ करेगा अभी हम। ये देखो ये वाला, यहाँ से फिशिंग करेगा अभी, वो दिखाएगा। ये हम लगा के रख चुका है यहाँ पे, और यहाँ पे और एक रोड है। आप लोग को जब मछली मिलेगा आप लोग को दिखाएगा। लग गया, एक मच्छी लग गया। Nguy nga pa eh. Ato miya si chat, tanu si katari. मेरा भी लग गया। दो मछली एक साथ लग गया। बढ़िया। ये हम लोग नदी का पुक से मारता है। थोड़ा पहले आप लोग को हम पुक दिखाया था, वही वाला पुक से मारा है। ये और एक मिल गया। नपिंग नपिंग से मिल गया। ये नपिंग से मिल गया। नपिंग, ये नपिंग से मिला है। आगे वीडियो में बने रहो और आपको कैच करके लास्ट में कितना कैच किया आप लोगों को दिखाएगा। हो गया। छोटा वाला है। नपिंग कोपर masih ya। हम लोग का लोकल बैग तो इसको हम लोग नारा बोलते हैं निशी में। नारा, दिस इज नारा। नपिंग
So tangga pala. Ting jatuh langsung kali lu harus coba. Aja orang tuh. Ini tuh gampang ya tuh lo ya tuh. Tertuha saja. देखो रात में भी मिल गया, ये रात में भी मिल गया नपिंग से। ये देखो आज इतना मछली मिला है, इट्स मोर देन इनफ। हो मोर देन 2 kg तो मिल गया, 2 kg।